आपकी वीडियो में एक अच्छा साउंड इफेक्ट उस वीडियो को बना भी सकता है और बिगाड़ भी। बट साउंड इफेक्ट लाए कहाँ से? अच्छे साउंड इफेक्ट उसे प्रीमियम साइट्स में ही मिलते हैं। वेल, इन 3 फ्री साउंड इफेक्ट्स वेबसाइट में तुम लोगों को बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। सो मेक श्योर टू सेव दिस रील। पहली वेबसाइट है freesound.com। यहाँ पे तुम लोगों को काफी सारे साउंड मिल जाएंगे जैसे वश के, और काफी सारी वेराइटीज भी मिल जाएंगी। दूसरी वेबसाइट है मिक्सकिट। मिक्सकिट में भी तुम लोगों को काफी साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे रिलेटेड टू योर वीडियो। और तीसरी वेबसाइट जो कि मेरी पर्सनल फेवरेट है वो है पिक्सावे। पिक्सावे पे तुम लोगों को बहुत सारे रिलेवेंट साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे लाइक क्लीन, वुश, पॉप और भी काफी रिलेवेंट साउंड